पैसा है तो प्यार है, क्योंकि लड़कियों के ख्वाबों में राजकुमार आते हैं, मजदूर नहीं। को क्या बोला रे? तुम भी अभी बच्चे हो, समझे माया? मैं जाऊं क्या साहब? 1 मिनट। कितनी देर रुकना पड़ेगा? अब 1 मिनट रुक बोला तेरे को। लेकिन साहब लेट हो रहा। लेट हो रहा तेरे को? घर जाना तुझे? साहब हाथ नहीं उठाना। धमकी दे रहा है एक पुलिस वाला। बट्टी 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 मान मेरे भाई। ठंडे दिमाग से सोचो, तुम जैसे इंसान को ये शोभा देता है और क्या? हमारी इज्जत का क्या नैरोबी? हाँ? हमें अपना रुतबा बरकरार रखना है।